बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर, उम्मीद करता हूँ आप तमाम खैरियत से होंगे और अपने यूट्यूब चैनल होम्यो टिप्स को बड़ी दिलचस्पी के साथ सुन रहे हैं। आज के होम्यो टिप्स का जो मौजू है वो है बहुत ज़्यादा डकारे आना। बाद लोगों को खाने के बाद बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। वो मैदे के आदमी के लिए मुख्तलिफ़ फक्कियाँ और मुख्तलिफ़ सिरप इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उसके बावजूद उनकी ये बीमारी कि बहुत ज़्यादा डकारे आना खाने के बाद गैस्ट्रिक की वजह से। तो उसके इलाज और उसके हल के लिए आज इस मौजू पे बात कर रहे हैं। खाना जो है वो अमूमन 4 घंटे में हजम होना चाहिए। जब 4 घंटे से ज़्यादा वक्त लेता है तो पेट में गैस्ट्रिक पैदा होती है और डकारे आते हैं। उसकी रीज़न जो है कि बहुत ज़्यादा मुरगन खाना, बहुत देर तक बैठना, जल्दी सो जाना, ये प्रैक्टिस हम कितने माह सालों से जब करते हैं तो मैदे पे बहुत ज़्यादा दबाव पड़ जाता है और उसकी वजह से ये परेशानी शुरू हो जाती है और उसके बाद ये एक मुस्तकिल बीमारी की सूरत इख्तियार कर लेती है। बहुत ज़्यादा मुरगन खाना और बहुत ज़्यादा तली चीज़ें, ये भी इसका एक रीज़न है कि जब 4 घंटे में खाना हजम नहीं होता तो उसके बाद उसकी पेट की तेज़ाबियत बढ़ जाती है और उसकी वजह से गैस्ट्रिक पैदा होती है, गैस फूल जाता है और ये तमाम कुछ होने के बाद बहुत ज़्यादा डकार, ऊपर की तरफ गैस का दबाव होता है तो ये शुरू हो जाती है। खाने के बाद एक तमाशा लग जाता है और मरीज़ परेशान होता है और जब तक उसको गैस डकार के ज़रिए खारिज ना हो, उसको रिलीफ नहीं मिलता, उसके लिए मुख्तलिफ वो चीज़ें इस्तेमाल करता है। तो होम्योपैथी में इस मसले का बहुत ज़बरदस्त हल है कि ये डकारों का जो मसला है आपका मुकम्मल तौर पर हल हो जाएगा और रिलीफ मिल जाएगा और मैदे में गैस और तेज़ाबियत जिसकी वजह से ये परेशानी हो रही है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी चंद हफ्तों में। ये दवाएं एक कम्बिनेशन है, आपने ये मुसलसल इस्तेमाल करनी है और बिल्कुल चंद दिनों में आपको इसका रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको ये कम्बिनेशन बताता हूँ। तो पहली दवाई है अर्जेंटम नाइट्रिकम, ये हमने 30 पोटेंसी में लेनी है। दूसरी है कार्बोवेज यानी कार्बो वेजिटेबल और तीसरी है पल्सटीला। तो ये तीनों दवाएं मिला के आपने लेनी है। अगर इलाद है आधी प्याली पानी में है तो 3-3 4-4 तक मिला लें, ये भी ठीक है। और अगर इन तीनों को आपस में मिला लें तो फिर 8-10 कतरे की एक डोज आपने दिन में 3 दफ़ा खाने से आधा घंटा पहले लेनी है। तो ये डकार आते हैं आपको बहुत ज़्यादा है और उससे परेशानी भी होती है, तकलीफ भी होती है, ये मसला आपको बिल्कुल हल हो जाएगा। मैं अपने प्रैक्टिस में काफ़ी मरीज़ों को इस पे आजमा चुका हूँ और 100% इसमें रिजल्ट मिलता है। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, नए सुनने वाले सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि नित नई वीडियो आपकी सेहत के बारे में आपको मिलती रहे। तमाम दवाएं डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएंगी। अगले प्रोग्राम तक मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।